हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हो। और हमारे चैनल में आप सबको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जो कि ईमो की जो रिंगटोन सेटिंग है, जो पहले जो एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की मदद से हम रिंगटोन को जो हम अपना ईमो में सेट करते थे और उसको हम रिंगटोन सुनते थे। और दूसरी बात ये भी है दोस्तों कि आप एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के द्वारा आप वहाँ से भी आप रिंगटोन बना सकते हो। जैसा कि मैं बता दूं कि आप अपने नाम से अपना गर्लफ्रेंड है जो भी आपका है, अगर आप चाहते हो कि हम उसके नाम से कोई रिंगटोन बनाओ तो आप आसानी से बना सकते हैं दोस्तों। तो आपको आशा करता हूँ कि आपको ये लास्ट तक ये वीडियो देखना होगा। और दूसरी बात ये है दोस्तों कि जो पुराना वर्जन में जो आप सेट करते थे रिंगटोन ईमो में, वो अभी वो जो मैं उसके बारे में भी बताने वाला हूँ। और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि अभी जो फीचर जो नया अपडेट आया ईमो में, जो कि आपको वो फीचर रिंगटोन चेंज करने का या सेट करने का आपको ईमो के अंदर ही मिल जाता है। तो सबसे पहले मैं बताने वाला हूँ कि दोस्तों ये पुराना वर्जन बताऊंगा। और दूसरी बात ये है कि जो हम ईमो में किस तरह से सेटिंग करते हैं वो भी बताऊंगा। तो दोस्तों आई होप कि आप लोग का ये वीडियो लास्ट तक देखना होगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोग तो जरूर पहुँचे। तो दोस्तों ये वीडियो लास्ट तक देखें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं जो एप्लीकेशन डाउनलोड करने वाला हूँ और जो वेबसाइट से भी मैं जाने वाला हूँ, वहाँ पे मैं बता दूँ सबसे पहले कि अगर आप चाहते हो गूगल प्ले जो है आपका प्ले स्टोर, वहाँ से आप डाउनलोड करना चाहते हो तो ये जो वर्जन दिख रहा है प्ले एडिटर मैंने जो डाउनलोड कर चुका हूँ, वहाँ पे जाओगे तो वहाँ पे आपको पैसा पे करना पड़ेगा या आपको वहाँ पे फ्री आइटम नहीं मिलेगा। तो इससे पहले मैं बता दूँ कि हम जो फ्री आइटम जो डाउनलोड किया हूँ वो मैं गूगल क्रोम से किया है, गूगल के जो वेबसाइट है उससे मैं किया हूँ। तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि मैं क्रोम स्टॉर जो मैं यहाँ पे कर लिया हूँ और यहाँ पे लिखना है मुझे, जैसा मेरा अपना नाम से कुछ लिखना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, सबसे पहले टाइप कर देना है। जैसा मैं अपने नाम से बनाऊँ तो धर्मेंद्र रिंगटोन हम यहाँ पे सर्च कर लिया हूँ। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं आप डाउनलोड धर्मेंद्र नेम रिंगटोन विथ म्यूजिक, यहाँ पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ फर्स्ट वाला पे, तो ये इस तरह का वेबसाइट है। ये वेबसाइट को मैं लिंक भी दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। और ये सॉफ्टवेयर अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो हम इसका जो है कि इसका लिंक भी दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी फीचर दिया गया है। और यहाँ पे आप जो भी रिंगटोन ईमो के लिए बना सकते हो या आपका एंड्रॉयड फ़ोन में अब जो भी आपका रिंगटोन अपने नाम से बनाना चाहते हो तो यहाँ पे बना सकते हो। देख सकते हैं यहाँ पे मैं जो धर्मेंद्र की रिंगटोन नेम रिंगटोन है, यहाँ पे देख सकते हो धर्मेंद्र जो है अलग अलग टाइटल है उसका, सिंह है, ठाकुर है, जो है कि अलग अलग टाइटल में आपको यहाँ मिल जाएगा। तो जैसे आप गेट पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे ऑलरेडी बन जाता है, वहाँ पे आप सुन सकते हो। और यहाँ पे मैं बता दूँ कि अगर आप नाम चेंज करके दूसरा भी लगा सकते हो, देखिए योर नेम, यहाँ पर अपना जो भी नाम है डाल सकते हो। उसका टाइटल क्या होना चाहिए, रिंगटोन में समवन इज़ कॉलिंग, यानी कि वो कॉलिंग के हिसाब से कौन सा तरीका से वो रिंगटोन बोलेगा। देखिए यू हैव अ कॉल, यानी कि मतलब वो जैसे ही रिंगटोन किसी ने आपको कॉल करेगा तो आप कौन सा मेथड यूज करना चाहते हो कि इस तरह से बोले, तो यहाँ पे वो फीचर दिया गया। और आपको यहाँ जो है बैकग्राउंड म्यूजिक होगा, आप कौन सा म्यूजिक लगाना चाहते हैं, अलार्म टोन्स लगाना, मैसेज टोन्स या फ़ोन बेल टोन्स या रोमांटिक या थेम्स म्यूजिक, आपको जो भी आपको यहाँ पे जो लगाना है म्यूजिक आप अपना हिसाब से लगा सकते हो। और जैसे लगाने के बाद आपको यहाँ पे क्रिएट ट्यून पे कर देंगे तो ये जो है मेरा बन जाता है। और यहाँ पे ये देखिए अभी लोडिंग हो रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो जैसे ही लोडिंग हो गया तो आपको यहाँ पे सुन सकते हैं आप यहाँ से। Dharmendra, please pick up the call. तो दोस्तों कुछ इस तरह का ये फीचर है। मैं बता दूं आप यहाँ से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। फिर जाके जैसे आपको लगता है कि मेरा गड़बड़ हो गया तो यहाँ पे पीछे बैक कस्टमाइज़ में जाओगे तो जहाँ से आप रिंगटोन बना रहे हैं वहाँ पे भी जाके आप कस्टमाइज हो सकता है। और आप यहाँ से देखिए डाउनलोड MP3, जैसे आप डाउनलोड करोगे तो आपको जो गैलरी में ये जो आपका जो फाइल मैनेजर है वहाँ पे आपको डाउनलोड हो जाएगा और वहाँ से आप यूज़ कर सकते हो अपना ईमो के लिए। तो दोस्तों ईमो का जो है ईमो कैसे हम सेट करें अपना रिंगटोन, तो उसको बारे में आप बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम आपको क्या करना होगा कि आपको ईमो का जो एप्लीकेशन है एप्लीकेशन APK एडिटर, आपको वहाँ से डाउनलोड कर लेना होगा। जैसा कि मैं यहाँ बता दूँ APK एडिटर है, यहाँ से आपको गूगल में जाके आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको यहाँ सबसे पहले यहाँ पे क्या करना होगा, सिर्फ ऐसे सर्च कर लेना APK एडिटर। जैसे ही आप सर्च करोगे यहाँ पे तो यहाँ पे गूगल में जो वर्जन फर्स्ट वर्जन दिख रहा है आपको यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन,
तो इस पर आपको क्लिक कर देना होगा, सबसे ऊपर वाला जो, हाँ देख सकते हैं इस तरह से। तो क्लिक करोगे यहाँ पे, तो यहाँ पे देख सकते हो लेटेस्ट वर्जन जो है आपको यहाँ मिल जाता है। तो डाउनलोड किस तरीक़ा से होगा, किस पे क्लिक करेंगे तो होंगे, तो यहाँ पे आप लेटेस्ट वर्जन पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ उसी वर्जन के बाद में जो खुल जाता है डाउनलोड का ऑप्शन आ जाता है यहाँ से, आप देख सकते हो। तो आप जैसे डाउनलोड पे क्लिक करोगे यहाँ पे, तो ये हमारा डाउनलोड देखिए यहाँ पे ओके बोलता है कि अगर आप इजाज़त दोगे तो हम आपको जो भी आपका गैलरी है मैं उसमें डाउनलोड हो सकता हूँ। तो हम इजाज़त ऑलरेडी मैं डाउनलोड कर चुका हूँ, तो मैं नहीं करूँगा। अगर आप चाहते हो तो यहाँ से भी आप जिस तरह से मैंने सर्च किया हूँ उस तरह से आप कर सकते हो। अगर नहीं चाहिए तो मैं इस एप्लीकेशन के लिंक भी हमारा डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएगा, तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि आपको ईमो का रिंगटोन किस तरह से सेट करें, तो वहाँ पे चलते हैं और एप्लीकेशन का हम यूज़ करने सीखते हैं। तो चलते हैं, यहाँ पे एप्लीकेशन ये है APK एडिटर। तो दोस्तों इसको जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट APK फ्रॉम ऐप जो है, हम इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से एप्लीकेशन आपको दिख जाएगा, और यहाँ पे क्या करना है कि जो भी एप्लीकेशन को रिंगटोन आपको बदलना है या आपको अपना हिसाब से रखना है, तो यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे ईमो में सिलेक्ट कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे सिंपल एडिटर फाइल रिप्लेसमेंट, तो यहाँ पे मैंने जैसे ही क्लिक किया तो कुछ इस तरह का फीचर आपको मिल जाएगा। और दूसरी बात ये है, वहाँ देख सकते हो ऊपर फाइल इमेज ऑडियो, तो ऑडियो पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आपको यहाँ नीचे मिल जाएगा पेंसिल का साइन, और एक यहाँ पे देख सकते हो मेमोरी का जैसा कुछ दिखाई देगा। आप दोनों में से कोई पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको मिल जाएगा, और मिलने के बाद आपको जो भी आपका जो फाइल मैनेजर में जो रिंगटोन डाउनलोड किया होगा या ऑलरेडी है आपके पास, तो वहाँ पे जाके आप सेलेक्ट कर सकते हो जो भी आप रिंगटोन बनाने को कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम धर्मेंद्र पिकऑफ जो मैंने पहले जो बनाया था गूगल से, तो यहाँ पे मैंने सेट कर दिया हूँ। और सेट करने के बाद आ दूँ, Dharmendra, please pick up the call. Please pick up the call. तो दोस्तों यहाँ पे जो जब सामने वाला को हमको फ़ोन करेगा तो ये रिंगटोन कुछ इस तरह से बोलेगा ईमो में, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे देख सकते हो नीचे में तो सेव का साइन दिया गया है, तो हम इस पर सेव करोगे तो कुछ समय लगेगा। तो दोस्तों आपको कुछ टाइम देना होगा, तो आपको यहाँ पे मैं सेव कर देता हूँ। तो आप जैसे ही आप अपना ईमो खोलोगे तो आपको यहाँ पे मैं बता दूं कि आप किस तरह से अपना ईमो का जो विदाउट एप्लीकेशन आप यूज़ कर सकते हो, रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हो। तो वो जो मैं बताया था, वो जो एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के द्वारा जो कि आप जो आप ईमो का जो रिंगटोन है आप वहाँ से सेट किया। तो दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का ज़रूरत भी नहीं अभी, क्योंकि अभी जो नया वर्जन में जो जो ईमो जो आ गया है, तो दोस्तों ऑलरेडी इसमें ही जो सेटिंग करने को और चेंज करने को मिल जाता है। तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको किस तरह से चेंज करना है। तो आप अपना ईमो में आओगे, यहाँ पे देखोगे तो यहाँ जो 3 आइकॉन है, यहाँ पे 3 नीचे में जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे, तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको सेटिंग को ऑप्शन मिलेगा। जैसे सेटिंग पे ऑप्शन मिलेगा तो आपको यहाँ नोटिफिकेशन टोन है, आप यहाँ से टोन भी चेंज कर सकते हो। और यहाँ देख सकते हो दोस्तों ग्रुप नोटिफिकेशन टोन है, यहाँ भी आप देख सकते हो नोटिफिकेशन टोन है। यहाँ डिफ़ॉल्ट आप चेंज कर सकते हो, यहाँ से जैसे आप कुछ भी रख सकते हो अपने हिसाब से। अगर आप चाहते हो कि सामने वाला मुझे कॉल कर रहा है और हमारा जो रिंगटोन है हमारा हिसाब से होना चाहिए, जैसे कि अगले में बताया था कि किस तरह से आप अपना रिंगटोन बना सकते हो। अगर आप बना के आप सेव करना चाहते हो तो यहाँ पे आप नीचे जाओगे तो यह कॉल सेटिंग आ रिंगटोन है, जो कि हम सामने वाला से कोई भी कॉल करेगा मुझे तो अपने मनपसंद रिंगटोन हम रख सकते हैं। तो यहाँ पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ आप हिसाब से रख देना है, जैसे कि बस मैं अपना सेट कर दिया हूँ, ठीक है। और यहाँ जो भी हमको अभी कोई कॉल करेगा तो जो हमारा मन पसंद है वहाँ से मिल जाएगा। और दूसरी बात ये है दोस्तों कि अगर आप चाहते हो कि यहाँ पे आप डिफ़ॉल्ट नहीं मिल रहा है तो यहाँ मोर पे क्लिक करना है। जैसे आपका मोर पे क्लिक करते हो तो आपका जो मोबाइल का गैलरी का जो भी आप डाउनलोड किया होगा वहाँ का जो वीडियो जो होगा MP3 होगा, वहाँ MP3 वीडियो तो नहीं, ऑडियो जो भी क्लिप होगा वहाँ पे आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। और यहाँ से आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया था, जैसे सिलेक्ट किया था तो जो इसके अंदर मेरा आ गया, यहाँ देख सकते हो आप धर्मेंद्र प्लीज़ पिक अप द कॉल।
तो यहाँ पे मैंने सेव कर दिया हूँ, ठीक है। तो ये सेव कर दिया। अब सामने वाला कोई भी हमको फ़ोन करेगा तो हमारा मनपसंद जो है ये रिंगटोन जो बनाया हूँ मैं उस तरीके के बोलेगा। और काफ़ी आप वैरायटी में कर सकते हो, या आप कोई MP3 या ऑडियो आप डाउनलोड कर लोगे तो वहाँ से भी आपको कोई भी यहाँ पे रख सकते हो आप अपने हिसाब से। तो दोस्तों आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा ये वीडियो। ज़रूर प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कर दीजिए ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोग तो ज़रूर पहुँचे। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आप लोग हमारा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करोगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।